अस्सलाम वालेकुम। मौसमियाती तनाव जानदारों के अजसाम से ताकत के ज़िया का बायस बनता है और इसी ताकत की फराहमी के लिए हम बैरूनी कूत बख्श अशिया इस्तेमाल करवाते हैं, खास तौर पे मल्टीविटामिन्स। आपके पास मौजूद जानदारों की तादाद कम है तो बड़ी पैकिंग खरीदने के बजाय लगभग 110 से 120 रुपए की कीमत में मैसर होने वाला 20 ग्राम साइमोस्ट्रेस मल्टीविटामिन्स पाउडर खरीद लेना बेहतर रहेगा। सिमंस कंपनी के तैयार करदा ये वाले साशे ग़िज़ा में शामिल करके भी जानदारों को दे सकते हैं और पानी में हल करके भी पिला सकते हैं। साइमोस्ट्रेस मल्टीविटामिन्स पाउडर का आम तरीका इस्तेमाल ये है कि शदीद बीमारी आसाबी दबाव की सूरत में बतौर इलाज 4 लीटर साफ ताज़ा पानी में 1 ग्राम पाउडर शामिल करें। रोजाना 8 घंटे लगातार 6 दिनों तक इस्तेमाल करवाएं और अगर बीमारी से बचाने, पैदावारी सलाहियत में इजाफा करवाने के सिलसिले में मल्टीविटामिन्स इस्तेमाल करवाना चाहें तो उस सूरत में 8 लीटर साफ ताज़ा पानी में 1 ग्राम पाउडर शामिल करें। रोजाना कम अज कम 6 से 8 घंटे और लगातार 5 दिनों तक मल्टीविटामिन्स पानी में हल करके जानदारों को पीने के लिए दें। मर्ज की शिद्दत कम हो तो 3 दिनों तक और अगर चिकन ज्यादा न ढाल हो तो 8 से 10 दिनों तक मल्टीविटामिन्स का इस्तेमाल करवाना जारी रखें। पाउडर को सूरज की रोशनी, तपश, हरारत से बचाएं ताकि इसकी असर पजीरी मुतासर ना हो। अगर पाउडर को मल्टीविटामिन्स को कुछ अरसा के लिए ज़हीरा करना हो तो 25 डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर 30 डिग्री सेंटीग्रेड के दरमियान स्टोर करें और इन्हें बच्चों की पहुंच से दूर रखें। दौरान खरीदारी तारीख तनसीह यानी एक्सपायरी डेट बगौर देखें। एक्सपायर्ड साशे ना खरीदें और तसल्ली कर लें कि पैकिंग खुली हुई ना हो। अगर पैकिंग पहले से ही खुली हुई है, कुछ पाउडर इस्तेमाल करके फिर से इसे ज़हीरा करके आपको फरोख्त किया जा रहा है तो ना खरीदें, बल्कि महफूज पैकिंग की डिमांड करें। आपके पास जितने जानदार हैं, जितना वो रोजाना 6 से 8 घंटों में पानी पीते हैं, उसी हिसाब से 8 या 10 दिनों की कैलकुलेशन करके ये पाउडर खरीदें। ये आपको करीबी वेटनरी क्लिनिक से बआसानी मैसर हो जाएगा। चिकन्स में विटामिन्स की कमी पूरी करवाने के लिए ये एक शानदार मरकब है। 20 ग्राम की इस पैकिंग में विटामिन ए, विटामिन D3, विटामिन ई, विटामिन के, विटामिन B1, B2, B6, B12, विटामिन सी, फोलिक एसिड, निकोटिनिक एसिड और कैल्शियम पेंटोथिनेट मौजूद हैं। फलाक की अच्छी नशोनुमा, बेहतर पैदावार, छिलके की मजबूती, गोश्त की अच्छी मिकदार, स्ट्रेस, दबाव, तनाव से बाहर निकालने, चिक्स को जिंदगी का बेहतरीन आगाज मुहैया करने, फलाक की इम्यूनिटी को मुस्तकिम रखने, अमवात में कमी लाने और दीगर अनगिनत फायद के सिलसिले में साइमोस्ट्रेस का इस्तेमाल अच्छे नताइज देगा। 20 ग्राम की पैकिंग में मौजूद पानी में हल पजीर पाउडर जानदारों के लिए बेहतरीन नेमत है। विटामिन्स का ये अमेजा परिंदों और दीगर लाइफ स्टॉक के वजन में इजाफा करवाने और पैदावारी सलाहियत बढ़ाने के सिलसिले में मुआवनत करता है। करीबी वेटनरी क्लिनिक से साइमोडेक के नाम से मैसर सिमंस कंपनी का तैयार करदा ये वाला प्रोडक्ट लगभग 125 से 135 रुपए में दस्तयाब होता है। इसमें विटामिन ए, विटामिन D3, विटामिन ई और विटामिन K3 मौजूद हैं। परहेज के लिए तरीका इस्तेमाल ये होगा कि आपके पास मौजूद परिंदे एक दिन के 8 घंटों में जितना पानी पीते हैं, उसमें 1-2 के तनासब से साइमोडेक मल्टीविटामिन शामिल करें, यानी 1 ग्राम पाउडर 2 लीटर पानी। अगर परिंदे दिन के 8 घंटों में 1 लीटर पानी पी सकते हैं तो इस 1 लीटर पानी में आधा ग्राम साइमोडेक पाउडर शामिल करें, मिक्सिंग करें और जानदारों को पीने के लिए दें। लगातार 5 दिनों तक मल्टीविटामिन्स मिला पानी रोजाना 8 घंटों के लिए चिकन्स को पिलाएं। मौसम की शिद्दत को मद्देनजर रखते हुए 8 घंटों के पानी के 2 से 3 हिस्से बनाएं। एक ही मर्तबा 8 घंटों का पानी ना भरें, वगरना पानी गर्म होता जाएगा, परिंदे कम पानी पिएंगे और अजसाम में पानी की कमी यानी डिहाइड्रेशन का शिकार होने लगेंगे। अगर आपके पास पोल्ट्री बर्ड्स के अलावा दीगर जानदार हैं तो उनके लिए अलग से तजवीज़ करदा मिकदार होगी, जिसे आप इसी पैकिंग से रहनुमाई लेकर इस्तेमाल करवाएंगे। साइमोडेक पाउडर मुर्गियों में हिफाजती टीके लगाए जाने की सूरत में मतलका बीमारी के खिलाफ तेजी से कूत मदाफ़त पैदा करता है। यानी जब भी जानदारों को मुख्तलिफ अमराज से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए मतलका वैक्सीन करें तो वैक्सीनेशन के बाद तेजी से इम्यूनिटी पैदा करवाने में
इस तरह के मल्टीविटामिन्स इस्तेमाल करवाना अच्छी हिकमत अमली है। मल्टीविटामिन्स का ये मरकब आंतों की तमाम बीमारियों, खूनी पेचिश वगैरह और जहरीले असरात, जरासीमों के हमला से आंतों और निज़ाम तनफ़्फ़ुस की नरम झिल्ली की मरम्मत करता है। पोल्ट्री बर्ड्स की किसी भी नस्ल के जिस्मानी वजन में हैरत अंगेज इजाफा के हवाले से साइमोडेक के मुस्बत नताइज हैं। ये मल्टीविटामिन्स ब्रीडर्स और लेयर्स में अंडों की पैदावारी सलाहियत को मतवातर बढ़ाते हैं। तमाम जानवरों की सेहत, नशोनुमा, पैदावारी सलाहियत बढ़ाने, चूज़ों, मुर्गियों को बुरी आदत से महफूज रखने, अंडों की जरहेज़ी बढ़ाने और अंडों के छिलकों में मजबूती लाने के हवाले से भरपूर मदद करते हैं। साइमोडेक पाउडर को आप अपने कीमती जानदारों के लिए बतौर एहतियात भी इस्तेमाल करवा सकते हैं और बीमारी की हालत में सेहतयाबी के लिए भी, लेकिन दोनों सूरतों में मिकदार अलग अलग होगी। मर्ज, बीमारी, मसले की सूरत में मल्टीविटामिन्स और पानी का एक एक का तनासब रखें। यानी अगर जानदारों की नशोनुमा अच्छी ना हो, अंडों की कम पैदावार हासिल हो, अंडों का छिलका कमजोर हो, फ्लाक बुरी आदत का शिकार हो जाए, तनाव, दबाव, स्ट्रेस की जद में आ जाए, अंडे में जरहेजी का मसला हो, कमजोर चूजे हासिल हों या जानदारों में मिलते जुलते दीगर मसाइल दिखाई दें, तो 1 लीटर पानी में 1 ग्राम पाउडर शामिल करें, तसल्ली बख्श मिक्सिंग करें और रोज़ाना कम से कम 10 घंटों के लिए मुतासरा जानदारों को पीने के लिए दें। ये अमल लगातार 7 दिनों तक जारी रखें। दौरान खरीदारी तारीख़ तनसीख यानी एक्सपायरी डेट बगौर देखें। एक्सपायर्ड मल्टीविटामिन्स ना खरीदें। दौरान इस्तेमाल पाउडर की रंगत चेक करें। अगर कलर ऐसा ना हो तो इस्तेमाल ना करवाएं। पाउडर में केक्स, रोड़ियाँ वगैरह नहीं होनी चाहिए। मल्टीविटामिन्स को सूरज की रोशनी, हरारत, ज़्यादा नमी से बचाएं। अगर इन्हें कुछ अर्सा तक ज़हीरा करना पड़े तो जब तक दर्जा हरारत 25 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड के दरमियान रखने में कामयाब रहेंगे, तब तक ये पाउडर इस्तेमाल के लिए बिल्कुल महफूज रहेगा। हाथों को अच्छी तरह से धोएं। भरपूर कोशिश करें कि आपके ज़रिए से जरासीम में पाउडर या पाउडर मिले पानी तक न पहुँचें। विटामिन्स का ये मतवाजन फार्मूला किसी भी उम्र के जानदारों का जुज़्व बदन बनाया जा सकता है। पैकिंग में मौजूद विटामिन ए जानदारों की अच्छी बसारत, इम्यून सिस्टम, मदाफ़ती निज़ाम यानी बीमारियों के खिलाफ लड़ाई करने वाले सिस्टम में मजबूती लाने, उसे मुस्तहकम रखने, नरमादा मिलाप यानी अमले तौलीद को ठीक रखने और बेहतरीन जिस्मानी नशोनुमा में मदद करने के साथ साथ दीगर बहुत से ज़रूरी फंक्शंस में भी अहम किरदार अदा करता है। विटामिन ए की मदद से बहुत से जिस्मानी अज़ा बेहतर तरीके से काम करते हैं। इसी पाउडर में मौजूद विटामिन D3 न सिर्फ जिस्म में कैल्शियम और फास्फोरस को हजम करने में मददगार साबित होता है, बल्कि हमारे कीमती चिकन्स, पोल्ट्री बर्ड्स की हड्डियों, ढांचे की मजबूती में भी इसका कलीदी किरदार है। विटामिन ई बतौर एंटीऑक्सीडेंट काम करता है और जिस्मानी खुलियों, सेल्स के ज़िया को रोकता है, जबकि विटामिन K3 खून बनने की सूरत में उसे जमाने यानी क्लॉट करवाने, हड्डियों की अच्छी मजबूती, गुर्दों को ठीक रखने के साथ साथ बहुत से अहम फ़राइज़ सरंजाम देता है। एक महसूस मुद्दत तक के लिए इस तरह का बर्ताव जाहिर करके गर्मी की शिद्दत को बर्दाश्त करना और फिर से नॉर्मल हो जाना, ये एक अलग अमल है। जबकि शदीद गर्मी का सामना करके अपनी हालत नढाल कर लेना और वापस नॉर्मल हालत, सेहतियाबी की जानब ना आना, ये हीट स्ट्रेस यानी कि गर्मी के तनाव के बायस होता है। जानदारों में गर्मी के तनाव की पहचान, ज़रूरी इक़दामात, फ्लाक को तनाव से बाहर निकालना, सेहतियाब करना इंतहाई ज़रूरी है। जब हम परिंदों को 25 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड के दरमियान दर्जा हरारत मुहैया करते हैं तो आजकल के मौसम में भी उनकी ज़ाहरी जिस्मानी हालत नॉर्मल रहती है, लेकिन जैसे ही दर्जा हरारत 30 डिग्री सेंटीग्रेड से तजावज़ करने लगता है, बढ़ने लगता है, तो परिंदे मुंह खोलकर इस तरह से तेज़ी से सांस लेते दिखाई देते हैं। लेकिन ये कैफियत तब बरकरार रहेगी जब दर्जा हरारत 31, 32, 33 या 34 डिग्री सेल्सियस के आसपास हो। जब टेम्परेचर इससे भी बढ़ने लगे, 40 डिग्री सेंटीग्रेड के करीब पहुंच जाए या इससे भी ऊपर जाने लगे, तो उस सूरत में
मुंह खुलने के साथ साथ परिंदों का अमले तनफ़स इंतहाई तेज हो जाता है और जितना निज़ाम तनफ़स तेज होता जाएगा उतनी CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड की मिकदार बढ़ती जाएगी जो कि परिंदों के अजसाम से निकलती है। मुनासिब हवादार निज़ाम की फराहमी के बावजूद अगर आप परिंदों को मौजूद दर्जा हरारत फराहम करने में नाकाम हैं तो उस सूरत में साइमोडेक, साइमोस्ट्रेस या इनसे मिलते जुलते प्रोडक्ट्स आमेज़े टॉनिक्स इस्तेमाल करवाएं। रोजाना की बुनियाद पे या हफ्तावार या कमोबेश 10 दिनों में एक मरतबा बर्ड सेटअप की अंदर बाहर से तसल्ली बख्श सफाई सुथराई करें ताकि मोजरे सेहत नुकसानदेह जरसूमें फलने फूलने ना पाएं। जरासीम कुशी यानी डिसइंफेक्शन और बायोसिक्योरिटी मतलब कीमती फलाक की ज़िंदगी के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से मुहतात रहें। अपना ख्याल रखें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।